ऐसी आवाज जिसे सुनकर पायलट के खड़े हो जाते हैं रोंगटे। ट्रैफिक। ये आवाज तब आती है जब उड़ते प्लेन के रास्ते में दूसरा प्लेन आ जाए और दोनों प्लेन के आपस में टकराने के चांसेस हो। ऐसे में पायलट को तुरंत एक्शन लेना होता है, वरना runway too short। ये अलार्म तब बजता है जब लैंडिंग के दौरान पता चलता है कि रनवे की लंबाई लैंडिंग के लिए छोटी पड़ गई है। ऐसे में पायलट के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है, प्लेन को दोबारा उड़ाना, वरना फिर प्लेन उड़ जाता है। Terrain, pull up। ये वार्निंग तब मिलती है जब प्लेन बहुत ज्यादा नीचे उड़ रहा होता है या फिर किसी पहाड़ी से टकराने वाला होता है, और इस सिचुएशन में प्लेन को तुरंत ऊपर उठाना होता है, वरना प्लेन में मौजूद सब लोग हमेशा के लिए ऊपर उठ जाते हैं।